एक छोटे से गांव में एक गरीब चरवाहा बालक रहता था। उसका नाम गोपाल था। उसके पिता नहीं थे और वो अपनी मां के साथ बहुत सादा जीवन जीता था। हर सुबह वो गांव की गायों को लेकर जंगल की ओर जाता और दिन भर उनकी देखभाल करता। जंगल के बीच एक पुराने बरगद के पेड़ के नीचे छोटा सा शिवलिंग था। कोई वहां पूजा करने नहीं आता था। गोपाल जब पहली बार वहां पहुंचा तो उसे लगा जैसे कोई उसे बुला रहा हो। उसने पास की नदी से जल लाकर शिवलिंग पर चढ़ाया और हाथ जोड़कर बोला, भोलेनाथ, मेरे पास आपको देने के लिए कुछ नहीं है, बस मेरा प्रणाम स्वीकार करें। उस दिन से यह उसकी दिनचर्या बन गई। रोज वो गायों को चराने से पहले जल चढ़ाता, कभी जंगली फूल रख देता, कभी अपने टिफिन की रोटी का छोटा सा टुकड़ा अर्पित कर देता। लोग उसका मजाक उड़ाते, भगवान पत्थर में नहीं रहते, व्यर्थ समय मत गवाओ। लेकिन गोपाल मुस्कुरा देता। उसे विश्वास था, शिव सब सुनते हैं। एक दिन भयंकर तूफान आया। आकाश काला हो गया, बिजली चमकने लगी, तेज बारिश और आंधी से जंगल कांप उठा। गायें डरकर इधर उधर भागने लगीं। गोपाल ने सबको इकट्ठा करने की कोशिश की, पर एक छोटी बछिया कहीं खो गई। वो उसे ढूंढते ढूंढते जंगल के गहरे हिस्से में चला गया। तभी अचानक उसके सामने एक भेड़िया आ गया। गोपाल डर गया, पर उसने आंखें बंद कर लीं और जोर से बोला, ओम नमः शिवाय। भोलेनाथ, मेरी और मेरी गायों की रक्षा कीजिए। उसी क्षण तेज प्रकाश चमका, हवा शांत हो गई। भेड़िया कांपते हुए पीछे हट गया और जंगल में गायब हो गया। गोपाल ने आंखें खोली तो देखा उसके सामने एक दिव्य पुरुष खड़े हैं। जटाएं, माथे पर चंद्रमा, गले में सर्प, हाथ में त्रिशूल। वे स्वयं भगवान शिव थे। शिव ने मुस्कुराकर कहा, हे बालक, तुम्हारी सच्ची भक्ति ने मुझे यहां आने पर मजबूर कर दिया। तुमने कभी मुझसे धन या सुख नहीं मांगा, केवल विश्वास रखा। इसलिए आज मैं स्वयं तुम्हारी रक्षा के लिए आया हूं। गोपाल की खोई हुई बचिया भी पास ही सुरक्षित खड़ी थी। तूफान पूरी तरह थम चुका था। शिव ने उसके सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया, तुम और तुम्हारा गांव सदैव सुरक्षित रहेंगे। इतना कहकर वे प्रकाश में विलीन हो गए। उस दिन के बाद गांव में समृद्धि आने लगी। खेतों में अच्छी फसल हुई, पशु स्वस्थ रहने लगे। लोगों ने समझ लिया, भगवान को दिखावे की नहीं की आवश्यकता होती है। और गोपाल पहले की तरह ही सरल बना रहा। वो रोज उसी बरगद के नीचे जाकर जल चढ़ाता और मुस्कुराकर कहता, धन्यवाद